इन घरेलू उपायों से दूर हो जाएगी खर्राटे लेने की आदत। खर्राटे लेने का सीधा संबंध दिल से जुड़ी कई बीमारियों से है। हालांकि अगर ये समस्या अपने प्रारंभिक रूप में है तो इन घरेलू उपायों की मदद से इसे दूर किया जा सकता है। 1. पुदीने का तेल। पुदीने में कई ऐसे तत्व मौजूद होते हैं जो गले और नासा छिद्रों की सूजन को कम करने का काम करते हैं। इससे सांस लेना आसान हो जाता है। सोने से पहले पिपरमिंट ऑयल की कुछ बूंदों को पानी में डालकर उससे गरारे कर ले। इस उपाय को कुछ दिन तक करते रहें। 2. हल्दी। हल्दी में एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक गुण होते हैं। इसके इस्तेमाल से नासा द्वार साफ हो जाता है जिससे सांस लेना आसान हो जाता है। रोज रात को सोने से पहले हल्दी वाला दूध पीने से फायदा होगा। 3. लहसुन। लहसुन में हीलिंग क्वालिटी होती है। ये ब्लॉकेज साफ करने के साथ ही श्वसन तंत्र को भी बेहतर बनाती है। अच्छी और चैन की नींद के लिए लहसुन को अपने खाने में शामिल करें। 4. ऑलिव ऑयल। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। ये श्वसन तंत्र की प्रक्रिया को सुचारू बनाए रखने में बहुत फायदेमंद होता है। 5. इलायची। इलायची श्वसन तंत्र को खोलने का काम करती है। इससे सांस लेने की प्रक्रिया सुगम होती है। सोने से पहले इलायची के कुछ दानों को गुनगुने पानी के साथ मिलाकर पिएं। आज की वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को खत्म इस शायरी पर करते हैं। यहाँ बिकता है सब कुछ, जरा संभल कर रहना। यहाँ बिकता है सब कुछ, जरा संभल कर रहना। लोग हवाओं को भी बेच देते हैं गुब्बारों में डालकर। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें।